अभी अर्ली मॉर्निंग उठ नहीं पाते तो वीडियो आपके लिए। रात में अलार्म को तो बहुत ही जोश में लगाएंगे कि हम सुबह को उठना है, लेकिन जब सुबह होती है तो उसे हम उसी जोश से बंद कर देते हैं। लेकिन एक ऐसा अलार्म एक गैजेट लेके आए हैं, हम देख सकते हैं। अब गैजेट बहुत ही एडवांस टेक्नोलॉजी का है। इस गैजेट में कुछ ऐसा दिया हुआ है, फीचर्स हैं। इस टाइम पे आप सेटअप करोगे उस टाइम ये चीखने लगेगा और पूरे कमरे में तहलके बोलेना। जो मेरी वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, उसी से मैंने काम को पूरा कर देना। इसकी माता की उम्र को दोगुना करना। इस गैजेट में बहुत ही शानदार टेक्नोलॉजी दी हुई है, जो कि अपने गैजेट में बहुत ही तेज साउंड लेकर आती है और ये अपने आप को छुपा लेता है ताकि आप इसे ढूंढते रहें। अगर आप इसे बंद नहीं करेंगे तो आपको इरिटेशन होने लगे, इसलिए आप इसे उठने के लिए, इसीलिए इस गैजेट का आजकल यूज बहुत ही ज्यादा मात्रा में किया जा रहा है।